अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हम आपको डेल ऑप्टीप्लेक्स 760, 780, 790, 745, 755 ये सारे जितने भी ऑप्टीप्लेक्स हैं डेल के हैं उनके मतलब हम आपको बता रहे हैं कि इनमें डिस्प्ले का जो प्रॉब्लम आता है वो कैसे आता है। अच्छा, सबसे पहले ये है कि हम आपको बताएंगे कि ये डिस्प्ले आपका ऑन करते हो लेकिन डिस्प्ले आगे ऑन ही नहीं हो रहा, यानी डिस्प्ले नहीं आ रहा। कंप्यूटर को पहले खोलें और उसको देखें कि आपके रैम का आपको पता होना चाहिए रैम क्या चीज़ है। आए व्यूअर, हम आपको अब दिखाते हैं कि रैम क्या चीज़ है और डिस्प्ले आप कैसे ला सकते हैं और कैसे आपका डिस्प्ले जाता है। आप आएँ, आप देखें कि ये इनकी रैम्स हैं, ये जो लगी हुई हैं, ये देख रहे हैं, ये रैम्स हैं। इनको आप लगाएं। पहले आपका डिस्प्ले जो है ना वो ओके आ रहा था। लगाते हैं पावर, इसको पावर लगाते हैं तो ये देखें यहाँ से आपका डिस्प्ले आएगा। जब ये ग्रीन लाइट ऑन हो जाएगी तो ये आपका डिस्प्ले उधर आना शुरू हो जाएगा। ये देखें, ये डेल पे ये डिस्प्ले आ रहा है, ठीक है, ये डिस्प्ले आपका आ गया। फर्जन आपका यहाँ पे डिस्प्ले नहीं आता है तो क्या आप सबसे पहले इसको रैम को उतारें और यहाँ से डिस्प्ले लें और इसमें बीप की आवाज़ नज़र आएगी। यहाँ पे बीप आपको ये सुनाई दे रही होगी, आ रही बात। ये जब आपकी बीप आ रही होगी या डिस्प्ले नहीं आ रहा होगा तो ये आपका रैम्स का प्रॉब्लम होगा, ये आपका रैम्स का प्रॉब्लम होगा। आप पहले सबसे रैम को साफ़ करके लगाएं। अगर आप का डिस्प्ले फिर भी नहीं आता तो आप इसकी रैम को चेंज कर लें, ठीक है। आप इसकी रैम को चेंज करेंगे तो आपका ये मसला ये हल हो जाएगा। ये आपका डिस्प्ले का मसला है, एक छोटा सा मसला होता है और आप घर बैठे इसको सही कर सकते हैं, ठीक है। और आपको पता भी चल सकता है कि ये कैसे मसला क्रिएट हुआ है कि रैम बीप दे या फिर ऊपर डिस्प्ले ना आए, तो आप चेक कर सकते हैं कि ये रैम्स का प्रॉब्लम है। तो फिर भी ना पता चल रहा हो तो फिर भी आप हमारे नीचे कमेंट्स कर दें, हम आपको दोबारा एक दफ़ा इसकी डिटेल बता देंगे। ओके व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम।